तो आप लोग देख सकते हो गाजियाबाद तो हमारी गाड़ी खाली हो गई। सोलर लेकर आए थे, वापस सोलर लोड करने के लिए आए आ रखे हैं यहाँ अम्बाला। रात को आए थे 3 या 4 बजे के लमसम। अभी तक गाड़ी लोड नहीं हुई। 10-15 गाड़ी आ रखी है पहले। 7-8 गाड़ी तो लोड हो गई। ये लोड होकर खड़ी है, रात को लोड हुई। दिन में लोड हो जाती मगर बारिश आ रही है, अभी तक लोड नहीं हुई। देखते हैं अपनी गाड़ी कब तक लोड होती है। वैसे देख लो यहाँ भी बहुत बुरा हाल है, कीचड़ कीचड़ हो रखा है। गाड़ी खड़ी करने की समस्या है यहाँ पे। ये अपनी गाड़ी खड़ी है।